इस इवेंट में क्वालिफाइंग स्टेज, फाइनल राउंड और एक गोल्ड मेडल मैच होता है। शूटर्स 10 मीटर की दूरी से खड़े होकर लक्ष्य के सेंटर में निशाना लगाते हैं। क्वालिफाइंग राउंड के बाद टॉप 8 शूटर्स फाइनल में पहुंचते हैं। फाइनल राउंड के बाद टॉप 2 शूटर्स स्वर्ण पदक मैच में हिस्सा लेते हैं। फाइनल में टॉप स्कोर वाले शूटर को हर शॉट के लिए 2 अंक मिलते हैं। हाँ, अगर स्कोर सेम है तो हर शूटर को 1 अंक मिलता है और इस तरह आखिर में 16 अंकों वाला पहला शूटर विजेता घोषित किया जाता है।